Hi everyone. Let's discuss the NABARD phase 2 timetable, which is specific to live answer writing as well as essay writing. So we are done with almost everything else, but live answer writing and live essay writing is something that I introduced recently in the previous RBI examination. And believe me, a lot of students, benefited to a very large extent because of these live sessions. Because yahan pe hum kya karte the? डेढ़ घंटे में आप उसे लिखवाते थे और फिर उसको इवैल्यूएट करते थे. तो लाइव आंसर राइटिंग, लाइव इवैल्यूएशन हेल्प्स यू टू गेट रिड ऑफ योर फियर ऑफ राइटिंग एंड गेन कॉन्फिडेंस बाय राइटिंग रेगुलरली विद मी. मेरे साथ लिखोगे, रेगुलरली लिखोगे, ऑटोमेटिकली योर राइटिंग विल इम्प्रूव. इसका एक टाइम टेबल बनाया है. व्हाइल मेकिंग श्योर दैट द प्रेजेंट ऑन गोइंग टाइम टेबल इज नॉट अफेक्टेड बिकॉज ऑफ दिस टाइम टेबल, इसलिए बहुत इंटेंसिव एक टाइम टेबल बनाया है. Keeping in mind the needs of working aspirants as well. Although I would recommend jiska bhi phase 1 mein selection hota hai, take a leave, even if it is a leave without pay, of about 15-20 days, kisi tarah se leave lijiye, baith ke padhiye. This is going to help you a lot, increase your chances of selection. Okay? Ye sab skip kar dete hain. So this timetable is going to start from 12th September, that is Monday. Aur hum sabse pehle start karenge English se. So this first week from 12th to 17th September is dedicated to English and essay writing. The first session on Monday is going to be on live English writing, jisme main raat ko 8 baje aapke sath baithunga. I will give you a test for 1.5 hours, wo aap likhenge, and then I will evaluate that. Similarly, Wednesday 14th ko bhi same hoga, live English writing. We will write two tests of English, one after the other. Aur uske baad hum log aayenge लर्निंग प्रेसी राइटिंग, आरसी राइटिंग एंड लर्निंग लेटर राइटिंग एंड सर्कुलर राइटिंग. ये सारे ही को सेशंस एनरोल्ड स्टूडेंट्स के लिए होंगे. नथिंग इज फॉर यूट्यूब फॉर द सिंपल रीजन कि मेजॉरिटी स्टूडेंट्स हम लोग को एनरोल्ड वाले मिल जाते हैं जो कि एग्जाम दे रहे होते हैं फेज टू का, एंड देर समवेयर ऑर दी अदर एनरोल्ड विद अस. तो इसलिए हम लोग ये यूट्यूब पे ना करके आई वुड वॉन्ट टू हैव अ पर्सनल सेशन वेर आई कैन टॉक टू दी स्टूडेंट्स, इंटरैक्ट विद दी स्टूडेंट्स, जो यूट्यूब पे कहीं नहीं हो पाता है कभी कभी. तो इट्स मोर बेनिफिशियल कि हम वो एनरोल के लिए जूम के थ्रू या किसी और प्लेटफॉर्म के थ्रू करें. सो फ्रॉम 12th टू 17th मंडे, वेंसडे, फ्राइडे एंड सैटरडे वी आर गोइंग टू बी फोकसिंग कंप्लीटली ऑन इंग्लिश. ये बाद में सीखेंगे, पहले दो इंग्लिश राइटिंग के टेस्ट कर लेंगे जिससे कि आपका हाथ बैठना शुरू हो जाए, यू गेट यूज टू राइटिंग, एंड देन वी विल लर्न दीज टू थिंग्स फ्रॉम स्क्रैच. And then from the next week, we will move forward with answer writing and English writing both. Next week pe aate hain, all the classes are going to be completely at 8 p.m. All of them, koi bhi din mein nahi hogi, jisse ki majority of you can easily attend these classes. 19th, which is Monday, ESI class hogi, jo ki hamesha Monday, Wednesday, Friday chalti aayi hai. It will continue the same way, Monday, Wednesday and Friday, 8 p.m., 8 p.m. and 8 p.m. जो भी हमारा रिमेनिंग सिलेबस है फॉर दी आरबीआई एस्पिरेंट्स एंड ऑल्सो फॉर नबार्ड एस्पिरेंट्स, उसको हम यहां पर कवर कर लेंगे. आफ्टर रिफॉर्म्स वाला जो पार्ट है दैट वाज नॉट रेलेवेंट फॉर फेज 1, दैट्स व्हाई इट वाज नॉट कवर्ड देन, बट इट होल्ड्स इंपॉर्टेंस इन फेज 2. लास्ट ईयर 2 क्वेश्चंस वर आस्क्ड फ्रॉम ईएसआई जो कि आंसर राइटिंग में आते हैं. देवर आई थिंक 2 क्वेश्चंस एंड बोथ ऑफ देम इफ आई कैन रिमेंबर क्लियरली वर फ्रॉम the reforms after phase 2. One was on WTO, one was on MSP, aur dono hi phase 2 ke baad unki relevance, 1991 reforms ke baad unki relevance badh gayi hai. So we'll be covering all those things and all those kinds of reforms, aur wo kabhi na kahin aapko help karenge. So Monday, Wednesday and Friday it's going to be fixed for ESI class 8 p.m. Tuesday and Thursday, these 2 days we'll be writing. So English writing on Tuesday and answer writing on Thursday. आंसर राइटिंग में वी आर गोइंग टू हैव अ कंबाइंड टेस्ट ऑफ ईएसआई एंड एआरडी, ठीक है ना. सारे टेस्ट ही कंबाइंड रखूंगा मैं इस बार, कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट होंगे. इन दिस टेस्ट आई वांट टू गिव ओनली 4 क्वेश्चंस इंस्टेड ऑफ 6 क्वेश्चंस बिकॉज ऑप्शन होता है तो समवेयर और द अदर वी टेंड टू बी वीकर. मैं चाहता हूं कि हम लोग स्ट्रांगली वी फेस दिस हेड ऑन इंस्टेड ऑफ गिविंग आवरसेल्फ 6 क्वेश्चंस एंड देन गिविंग आवरसेल्फ अ चॉइस. हम लोग 4 ही क्वेश्चन उठाएं, उन 4 क्वेश्चंस के आंसर करें. मेक्स मोर सेंस अकॉर्डिंग टू मी. ये हो गया हमारा सेकेंड वीक का पूरा टारगेट. फिर थर्ड वीक पे आते हैं. इट इज गोइंग टू बी एक्जैक्टली द सेम, ईएसआई क्लास ऑन मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे, लाइव इंग्लिश राइटिंग ऑन ट्यूजडे एंड लाइव आंसर राइटिंग ऑन थर्सडे.
सैटरडे अगर हम लोग पॉसिबली कर पाए तो हम लोग आंसर राइटिंग फिर से उठा सकते हैं सैटरडे एंड संडे, ठीक है ना? तो सैटरडे एंड संडे वी कैन स्टार्ट यूजिंग फॉर आंसर राइटिंग फ्रॉम द थर्ड वीक ऑनवर्ड्स। तब तक हम लोग सारा सिलेबस कवर भी कर चुके होंगे, योर रिविजन वुड ऑल्सो बी डन मेजोरिटरीली, तो आंसर राइटिंग उस टाइम पे और कॉम्प्रिहेंसिवली और एग्जॉस्टिवली करना ज्यादा पे ऑफ करेगा। ओके, अगेन 3rd October द सेम थिंग इज गोइंग टू बी फॉलोड, ESI टिल 7th October, एंड इंग्लिश राइटिंग एंड आंसर राइटिंग ऑन ट्यूजडे एंड थर्सडे, ऑल द क्लासेस एट 8 PM। तो ये हमारा पूरा छोटा सा टाइम टेबल है फॉर आंसर राइटिंग एंड एसे राइटिंग, आंसर राइटिंग एंड इंग्लिश राइटिंग स्पेसिफिकली। जो स्ट्रैटेजी थी फेज 1 के बाद की, दैट आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड विद यू गाइज, प्लीज गो थ्रू दैट स्ट्रैटेजी, प्लीज फॉलो दैट स्ट्रैटेजी, और उसको इमीडिएटली स्टार्ट कर दीजिए, बिकॉज दैट स्ट्रैटेजी इज गोइंग टू हेल्प यू फिगर आउट व्हाट इज टू बी डन, हाउ इट इज टू बी डन, क्या पहले करना है क्या बाद में करना है, दैट यू ऑलरेडी नो। पास्ट ईयर एनालिसिस आपके पास है, यू ऑलरेडी गिवन फेज 1 ऑफ नाबार्ड, यू अंडरस्टैंड व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट एंड व्हाट इज लेस इंपॉर्टेंट, इतना आइडिया आपको है, ठीक है ना? और मैंने उस वीडियो में भी आपको बताया है क्या सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, व्हाट टू पिक अप फर्स्ट। तो ये था छोटा सा टाइम टेबल फॉर द नेक्स्ट 1 month, वेयर वी आर गोइंग टू कवर द ESI पोर्शन, डू अ लॉट ऑफ आंसर राइटिंग, डू अ लॉट ऑफ एसे राइटिंग, इंग्लिश राइटिंग, जिससे कि वेन वी गो इन फॉर द एग्जाम वी आर मोर कॉन्फिडेंट एंड वी आर मोर सर्टेन अबाउट आवर सेल्व्स, और हम लोग कॉन्फिडेंटली अच्छे से आंसर लिख पाए। वी आर नॉट अफ्रेड ऑफ राइटिंग एन आंसर ऑफ 600 वर्ड्स, दैट्स द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ दीज सेशंस। हम लोग 4 से 6 सेशन और भी वी कैन एड ऑन सैटरडेज एंड संडेज, डिपेंडिंग अपॉन द इंटेंसिटी ऑफ दीज सेशंस, कितना टाइम लगता है, हम लोग और सेशंस भी ऐड कर पाएंगे। सो दिस वॉज ऑल फॉर द टाइम टेबल फॉर नबार्ड फेज 2 फॉर द नेक्स्ट 1 month, आंसर राइटिंग एज वेल एज इंग्लिश एसे राइटिंग। ऑल द बेस्ट गाइज, सी यू वेरी सून, बाय बाय, जय हिंद।